गुड इवनिंग। बस मेरा तबीयत ठीक नहीं है, कॉफ़ एंड कोल्ड है, तो मैं काढ़ा की तैयारी कर रही हूँ। तुलसी जी का काढ़ा है। इसके लिए लौंग और ये काली मिर्च ले लेंगे। और काढ़ा के लिए 2 कप पानी लेना है। 2 कप पानी इसलिए लिया है कि उसको अच्छे से उबाल के 1 कप करना होगा। और काढ़े के लिए काली मिर्च और लौंग का पीस लिया वो, फिर अदरक, तुलसी पत्ता और अजवाइन लिया है। अब इन सबको हम पानी में डाल देंगे। सीज़न चेंज हुआ है, मेरा तबीयत बहुत ख़राब हो गया है, तो मैं ये काढ़ा बनाने जा रही थी, तो मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करें। बहुत ही अच्छा काढ़ा है। इसको अच्छे से उबलने देंगे जब तक आधा हो जाएगा, आधा कप। फिर इसे 1 कप में छान लेंगे। तो ये आपका काढ़ा रेडी हो गया है, और बचा हुआ है उसको फेंकने की ज़रूरत नहीं। उसका चाय बना के, दूध वाला चाय बना के पी सकते हैं। ऐसे ही काढ़ा है जो आपको दिन में 3 बार पीना है। और आप इसमें स्वाद चाहते हैं तो हनी मिला सकते हैं। अगर ऐसे नहीं पिया जाता है तो हनी मिला के, हनी भी फ़ायदा करता है कफ एंड कोल्ड में। मैंने हनी इसमें मिला दिया थोड़ा। और फिर इसी को ट्राई करना है कि गर्म में ही पिए तो खांसी भी अच्छा होगा। और एक दिन में कम से कम 3 बार इसे बना के पीना है, तो सर्दी खांसी जल्दी से ठीक हो जाएगा। तो ये है हमारा स्पेशल काढ़ा। अब मैं फिर किचन में जाऊंगी। किचन में रात के समय का खाना है वो, तो मैंने इसमें सिंपल खाना है। आलू टमाटर और इसमें लहसुन डाल दिया मैंने। सरसों का तेल यूज़ करके लहसुन, मिर्ची, थोड़ा सा प्याज, थोड़ा मैंने बड़ा ही प्याज काटा है। प्याज को काट के इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसमें हल्दी डाल दिया मैंने, गरम मसाला, थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल दिया मैंने, और लाल मिर्च पाउडर। आपको जो भी मसाला पसंद है उसमें डाल के, सिंपल चाहिए तो हल्दी नमक से भी बन सकता है, और ज़्यादा अच्छा चाहिए गरम मसाला वगैरह भी डाल के बना सकते हैं। मैंने आलू टमाटर और गाजर का सिंपल से सब्ज़ी रात को बनाई। तबीयत भी ठीक नहीं था, तो बच्चे सिंपल सब्ज़ी और रोटी बना रात को। टमाटर डाल के इसको थोड़ा चला के ढक देना है। मेरी बेटी भी इसमें एक एक करके आलू और कैरेट डाल रही है। आप चाहे तो पहले भी नमक डाल सकते हैं। मैं फिर थोड़ा ढकने के बाद नमक डाल दी, फिर इसको वापस ढक दी थी। फिर ढक के थोड़ी देर बाद पानी डाल के उसको बॉयल करना। इधर मैं रोटी की तैयारी कर रही हूँ। बस रोटी और सब्ज़ी यही है रात का खाना। तो मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में बेल का साइन भी रहेगा, उसे भी प्रेस करिए ताकि आपको नए वीडियोस मिले। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। गुड नाइट, टेक केयर।